खांसी एक आम समस्या है जो कई बार अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन कुछ मामलों में कई दिनों तक परेशान करती है और आपकी रातों की नींद भी खराब करती है। आयुर्वेद से खांसी के इलाज के लिए नेचुरल लाइफ द्वारा पेश है नैट कॉफ आयुर्वेदिक कॉफ सिरप। फास्ट रिलीफ के लिए आपका पसंदीदा हर्बल कफ सिरप। तुलसी, मुलेठी और वसाका के प्राकृतिक गुणों से भरपूर नैट कॉफ आपके गले को आराम देने और श्वसन संबंधी परेशानी को कम करने के लिए खास तौर पर डिजाइन किया गया है। तुलसी, वसाका और मुलेठी इसके मुख्य घटक हैं, जबकि बनफशा, शहद, अदरक, गिलोय और गजबन जैसी 15 से अधिक प्राकृतिक सामग्रियां इसमें शामिल हैं। नैट कॉफ सिरप में मौजूद शहद गले की जलन और खराश को कम करने में मदद करता है, जबकि तुलसी के एंटी माइक्रोबियल और एंटी एलर्जिक गुण खांसी से जल्दी राहत दिलाते हैं। आयुर्वेद में वसाका को गले की खराश, ग्रसनी शोथ और टॉन्सिलाइटिस को ठीक करने का रामबाण इलाज बताया गया है, जबकि सुंठी, कंटककारी और उस्टुखुरूस के सेवन से कफ और वात दोष कम होता है। मुलेठी और गजबन जुकाम को ठीक करने में लाभकारी हैं। वहीं अदरक और गिलोय इम्यूनिटी बढ़ाने और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद देते हैं। नैट कॉफ आयुर्वेदिक सिरप को खास बनाती है बनफशा और उनाव, जो श्वसन संबंधी नज़ले से राहत देने में सहायक हैं। मुनक्का और सौंफ अपनी तैलीय प्रकृति के कारण ड्राई कॉफ को ठीक करने में मदद करते हैं, जबकि रेशा खत्मी और अंजीर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में लाभदायक हैं। खांसी से तुरंत राहत के लिए नैट कॉफ आयुर्वेदिक सिरप ट्राई करें। बच्चों को 1 चम्मच और वयस्क 2 चम्मच का सेवन करें और खांसी, जुकाम और सांस से जुड़ी इन्फेक्शन को आयुर्वेदिक तरीके से कहें अलविदा। आज ही ऑर्डर करें। प्रोडक्ट से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए 9851 9100 पर संपर्क कर सकते हैं।